अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अगर आप खांसी और ज़ुकाम से तंग हैं और आपको कड़वी दवाएं लेनी पड़ती हैं तो हमारी ये रेमेडी आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होने वाली है, जो कि 100% नेचुरल और घर में आसानी से बन सकती है। तो दोस्तों, आपने 2 चम्मच हनी के ले लेने हैं और इसमें आपने दो चम्मच हल्दी, अदरक और काली मिर्च के डाल के एक अच्छे से पेस्ट बना लेना है, जो कि खांसी और ज़ुकाम के खिलाफ एक बेहतरीन एंटीबायोटिक है। ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए हमें सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।